Let's go to paint another part of human figure. Somebody इंसिस्ट में कि कोई ऐसा पेंट करे जिसमें मुझे वेट रिफ्लेक्शंस दिखा सकें. तो लेट्स स्टार्ट द फ्रंट फिगर. वी आर कॉन्सेंट्रेट फर्स्ट. सो इसको पहले भिंगा लेते हैं सिंपली. जो थोड़ा अलग कलर ले रहे हैं. आई एम टेकिंग येलो ऑकर with little bit of burnt sienna. Okay, for the skin tone अलग थोड़ा सा different. And let's start. Sorry, इसमें थोड़ा सा वायलेट मैं यहाँ भी टच करके और यहाँ भी टच करूँ थोड़ा सा. ठीक है. अभी पेन्स ग्रे है मेरे पास हल्का सा. मैं पेन्स ग्रे यूज़ कर रहा हूँ फॉर दिस ब्लाउज के लिए. लाइटली लिया मैंने. ठीक है. अभी थोड़ा येलो ऑकर में गैम्बोज मिला लें. आई मीन कैडमियम येलो थोड़ा सा. और उससे इसकी साड़ी को करते हैं. लेके इस छतरी पे थोड़ा सा डालें. इसी में थोड़ा सा पेंसिल और बढ़ाते हैं. छतरी को थोड़ा सा डेवलप करें. ठीक है. हल्का सा डेवलप करें. फिर इसको हम लोग थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं. ये सूखे. ठीक है. लिटिल कलर फ्रॉम द हम लोग थोड़ा लिटिल कलर ऑफ लिट कर सकते हैं. चूँकि पीछे पानी डाला है तो काम करने में आसानी होगा. ठीक है.
वगैरह है, ऐसा कुछ बना लेता हूँ। लेकिन ये वीडियो जो है कम्प्लीटली फिगर के लिए है, नॉट फॉर ऐसे कुछ आप डाल दें कि पीछे कुछ बिल्डिंग वगैरह है, ऐसा कुछ, राइट, ऐसा डाल दें और इसी का एक हल्का सा रिफ्लेक्शन थोड़ा दूर के बाद ले लें। ये हो गया, ये इसका एक रिफ्लेक्शन पड़ रहा है, थोड़ी सी गैप के बाद ये डाल दें। आप थोड़ा फिर प्रुशियन ब्लू लीजिए और उसमें थोड़ा और मिलाइए, वायलेट, थोड़ा ऑरेंज मिला लीजिए क्रिम्सन के साथ। एंड हम लोग यहाँ पे डालते हैं कि कोई घर वर होगा, यहाँ पे भी बिल्डिंग्स वगैरह है, तो दैट इज़ नॉट वेरी इंपॉर्टेंट इस पेंटिंग के लिए, पर ये अभी सिर्फ बैकग्राउंड एक होना चाहिए, इसीलिए इसकी अहमियत है। अदरवाइज़ इसकी ज़रूरत कुछ खास नहीं है। हम लोग को फिगर सीखना है कि कैसे वेट टू वेट में फिगर करना है, ठीक है। तो इसको डेवलप कर सकते हैं। थोड़ा सा ब्रंट शेना डाल के इसको भी डेवलप कुछ होगा, समथिंग चबूतरा लाइक दैट कुछ है। एंड इसको थोड़ा सा गैप रख के ये आपको शैडो के साथ खेलना है, एक रिफ्लेक्शन डालना है, ठीक है। तो इस तरह से रिफ्लेक्शंस बनाते हैं हम लोग जनरली। अभी यही ह्यूमन फिगर थोड़ा सा ब्रंट शेना लेके, आई होप ये सूख गया है, यस। तो इसको हल्का सा ब्रंट शेना डाल के और नीचे में थोड़ा सा प्रुशियन ब्लू का जो टच है वो रख लीजिए। एंड देयर इज़ अ लेग, एंड इसके साथ कुछ है साइकिल वगैरह, समथिंग लाइक दैट इसके हाथ में। एंड देखिए मैंने इस फिगर को कैसे बनाया, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट ना। इसको मैं जूम कर सकता हूँ और इसको अगर यहाँ थोड़ा सा हम लोग इसका रिफ्लेक्शन वैल्यू डाल दें तो इनफ, ठीक है। अभी एक फिगर यहाँ है, इसकी भी हम लोग कैसे ही चर्चा करें, ठीक इसी तरह से। ये मैंने ब्रंट शेना लिया, ब्रंट शेना में थोड़ा इधर पर डार्क डाला, यहाँ पे एक हैंड है, यहाँ पे एक हैंड है, कुछ पकड़ा हुआ है, ठीक। थैली, यहाँ पे इसकी नीचे का क्लोथ है जिसे हम लोग डेवलप कर सकते हैं। ठीक है, ये लाया मैंने। अभी हल्का सा आप कुछ भी ब्लू ब्लू कुछ लेके इसको लिटिल बिट ऑफ पानी से ही वॉश कर दें, ऐसा, और इसको भी थोड़ा सा वॉश कर दें। एंड अब इसकी रिफ्लेक्शंस गिराना है, थोड़ा सा गैप रखिए।
रिफ्लेक्शंस वगैरह पानी में गिराने हैं। दिस आर वेरी डिफिकल्ट। आप हमेशा जैसा चाहेंगे वैसा नहीं होता है, बट तरीका यही है जो मैंने अभी बताया। तो आई होप आप सबको ये समझ में आ गया कि कैसे हम लोगों को फिगर्स को एक फिगर जो मेन फिगर है उसको कंसंट्रेट करके बाकी फिगर्स को आप धीरे धीरे ऑफ कर सकते हैं या नेगेटिव में पेंट कर सकते हैं। ठीक है, तो यही है तरीका पेंटिंग करने का। मैं थोड़ा यहाँ येलो दे दूँ, ये अच्छा लगेगा। ठीक है, अभी ये वी कैन यूज़ लिटिल लाइट, अभी ओपेक कर सकते हैं थोड़े थोड़े कहीं कहीं पे, पर अभी ज़रूरत नहीं है, इट्स इनफ। ठीक है, अगर मैं चाहूँ तो थोड़ा सा मुझे जो लग रहा है कि वी कैन गो लिटिल मोर डार्कर, इसको थोड़ा सा कर दो। एंड देयर इज़ अ स्टिक। ठीक है, आई होप यू ऑल लाइक द वीडियो। एंड इस तरह से मैं हर दिन अलग अलग वीडियोस करता जाऊंगा और आप लोगों को उम्मीद है कि पसंद आएगा। मैं यहाँ से कुछ कलर लिफ्ट भी कर सकता हूँ। देखिए, ये दिस इज टिश्यू पेपर, ये प्लेन ब्रश है। मैं यहाँ से चाहूँ तो इस तरह से कलर को लिफ्ट कर सकता हूँ। कहीं मुझे लगे कि यहाँ से थोड़ा कलर लिफ्ट होना चाहिए तो वी कैन डू दिस। I hope you all understand and hope you enjoy. Bye bye.